पक्षी जो आग लगाना जानता है। राम राम सभी को। क्या आप जानते हैं कि ब्रह्म पक्षी यानी फायर हॉक को आग का मास्टर क्यों कहा जाता है? ये पक्षी ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में जानबूझकर आग फैलाता है। ये पक्षी जलते हुए लकड़ी या आग के अंगारे अपनी चोंच या पंजों में उठाकर दूसरे इलाकों में गिरा देता है। ऐसा करने से छोटे जानवर भागने लगते हैं, जिन्हें ये आसानी से शिकार बना लेता है। सदियों से स्थानीय लोग इसे फायर बर्ड कहते हैं, जो अपने फायदे के लिए नेचर के सबसे खतरनाक तत्व आग का इस्तेमाल करता है।